बहुत दूर है इस वक्त यार। नहीं, पहले लूट करेंगे फिर मारेंगे। कहीं पे नहीं जाओ। अच्छा पहुंच जाएगा इस वक्त, मत देखो। बहुत दूर है, बहुत दूर है, नहीं जाएगा। इधर ले लो, इधर ले लो। आप गए थे वहां पे पहले। चलिए ना, पहुंच जाएगा। अरे वहां पे नहीं मजा आएगी भाई। यही उतार दो मेरे को तो बस, क्योंकि यहाँ पे नहीं तो तो नहीं इधर से लूट कर लो, इधर ही कर लो। लूट तो बहुत चिकन पक्का होना चाहिए अपना। इस बार चिकन नहीं छोड़ना चाहिए। Okay. भैया इस वक्त मार जाओ, अच्छा लूट मिलेगा। भाई लूट तो बंदे को मार के ही मजा आती है लूटने की। एम्पर चाहिए किसको? एम्पर चाहिए, ले लो। I got supplies. कागज पड़ गया इधर। I got supplies. हमें खाली 3x या 6 कोई भी स्कोप देना भाई। 3x अच्छा है। 3x हमसे ले लेना भाई। 3x कौन सा नंबर? 3x 4x जो चाहिए हम दे देंगे। कौन सा नंबर है वो भाई आप? 2 नंबर। भाई 3x ही चाहिए बाकी दो नंबर। आप तो बहुत दूर हो यार हमसे। अच्छा, हम आते उधर ही आ जाएंगे। देख रहा हो तुम, लेकिन पहले गलती की थी, ऐसे मत करना वरना बंदे मिल गए मेरे को। गलती मत करना, रुकना। अपन दोनों साथ में ही करेंगे। ठीक भाई। भाई चलो, लूट पूरी हो गई। अरे सब अलग अलग क्यों हो गए यार? 4 नंबर आपकी अलग हो गए। गंदा हो गया। दो नंबर दोनों साथ में चलते हैं।
बैग चाहिए टू लेवल की बैग है तुम लोग उधर फ्लेयर गिरा, ड्रॉप गिरा इधर। इधर है ड्रॉप नदी के इधर एनिमी ऐड किया जिधर। भाई ड्रॉप कहाँ गिर रहा है देखना Marked a location. ड्रॉप गिरा उधर। Enemies ahead. नदी के दूर है Enemies ahead. ध्यान से चाहिए हाँ वो गिरा आगे गिरा चलो वो गिरा गाड़ी ले लो कोई और नंबर गाड़ी लगा उनको ड्रॉप लूप ना आ जाए बंद दिलवान कल रोक दो बड़े भाई लॉन्डे कर रही है तरफ से रहेंगे बंदी का कवर दो ले लो माप ले चलो Enemies ahead. अरे आपको नॉक कर दिया है रुको 4 नंबर रुको मैं वहीं पे मैं देख रहा हूँ एक नॉक दो नॉक
चलो तीसरा फिनिश। भाई कवर दो, उसको कवर दो भाई, उसको रिवाइव करो भाई, कोई भाई उसको रिवाइव करो भाई। 2 नंबर मैं कवर दे रहा हूँ आपको। Thank you. नॉक। भाई चलो सब रिवाइव हो गया, निकलो निकलो, उसके बंदे हैं लौंडे बहुत। भाई भाई लूटो मत, है एक और है। एक बंदा है। अरे बताओ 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 बताओ, अरे बताओ रिवाइव करो भाई, रिवाइव कर दो यार, दोनों को रिवाइव करो, उसको भी रिवाइव करो भाई। पीछे भी लौंडा आ रहा है। अरे भाई यार। Enemies ahead. Fall back to safe zone. भाई M2 4 है उसमें दे लो। कहाँ पे फायरिंग थी? फायरिंग आई, फायरिंग कहाँ से आई? ये आई, ये आई, ये आई। देखो देखो ये कहाँ से आई है। Enemies ahead. लो आप भी भाई, नॉक मत होना भाई, कवर दो खाली। भाई जोन में जाना है, भाई जोन में जाना है, भाई जोन में जाना है, चलो सब दूसरा बाद में भाई, सब जोन में चलो। चिकन पक्का है Marked a अपने। location. जोन में चलो, वो अकेला है, वो घर के सामने से आ रहा है देखो। मार्क करो। Enemies ahead. निकल भोसड़ी के निकल। कौन से घर में है यार? दूसरा जोने से मर जाएगा। मुझे को ऐसा ही लगता है, चिकन हो जाएगा अपना। वाह वाह, गाड़ी पास हो गया चिकन। एक ही किल में चिकन डिनर करवा दिए लौंडे लोग। भाई वापिस खेलो।